नमस्कार, मैं हूं निवेदिता। फैज अहमद फैज ने जब नज्म लिखी तब उतनी नहीं पढ़ी गई जितनी अब पढ़ी जा रही हैं। हम आपको फैज की वो नज्म पढ़कर बताएं, उससे पहले फैज के बारे में आपको कुछ बता देते हैं। फैज की गिनती उन शायरों में होती है जिन्होंने पाकिस्तान की हुकूमत के खिलाफ हल्ला बोला था। आज की पीढ़ी भले ही उनसे इतना वाकिफ ना हो, लेकिन कविता शायरी के जानने वालों से लेकर सोशल मीडिया की गलियों तक में उनके शेर हमेशा जिंदा रहते हैं। पाकिस्तान जब भारत से अलग हुआ तो वहां पर राजनीतिक उथल पुथल मची हुई थी। लियाकत अली खान पाकिस्तान के प्रधानमंत्री बने, लेकिन कुछ ही समय के बाद उनके खिलाफ साजिश शुरू हो गई। 1951 में उनके तख्तापलट की साजिश का खुलासा हुआ तो काफी नेताओं पत्रकारों की गिरफ्तारियां हुई, जिनमें फैज अहमद फैज भी शामिल थे, जिन पर आरोप था कि वो कुछ लोगों के साथ मिलकर पाकिस्तान में वाम दलों की सरकार लाना चाहते हैं। 1951 में गिरफ्तार किए गए फैज अहमद फैज को 4 साल जेल में रखा गया। 1955 में वो बाहर आए, हालांकि इसके बाद भी उनका लेखन जारी रहा और उन्होंने हर आरोप को झूठा करार दिया। इसी के बाद उन्हें देश से निकाल दिया गया। कई साल उन्होंने लंदन में बिताए और करीब 8 साल के बाद पाकिस्तान वापस लौटे। फैज अहमद फैज के साथ जुल्फिकार अली भुट्टो के अच्छे संबंध थे। जब वो विदेश मंत्री बने तो उन्हें लंदन से वापस लाया गया। जब 1977 में तत्कालीन आर्मी चीफ जियाउल हक ने वहां तख्ता पलट किया तो फैज अहमद फैज काफी दुखी हुए। इसी दौरान उन्होंने हम देखेंगे नज्म लिखी जो जियाउल हक के खिलाफ थी। पाकिस्तान के मशहूर शायर फैज अहमद फैज की नज्म हम देखेंगे की कुछ पंक्तियों को लेकर IIT कानपुर ने जांच बैठाने की बात कही है। आरोप लगाया गया है कि फैज की ये पंक्तियां हिंदू विरोधी हैं। हम देखेंगे, लाजिम है कि हम भी देखेंगे वो दिन कि जिसका वादा है, जो लोहे अजल में लिखा है, जब जुल्मों सितम के कोहे गिरा रुई की तरह उड़ जाएंगे हम महकूमों के पांव तले, जब धरती धड़ धड़ धड़केगी और अहले हकम के सर ऊपर जब बिजली कड़कड़ कड़केगी, जब अर्जे खुदा के काबे से सब बुत उठवाए जाएंगे हम अहले सफा मर्दूदे हरम मसनद पे बिठाए जाएंगे, सब ताज उछाले जाएंगे, सब तख्त गिराए जाएंगे, बस नाम रहेगा अल्लाह का जो गायब भी है हाजिर भी, जो मंजर भी है नाजिर भी, उठेगा अनल हक का नारा, जो मैं भी हूं और तुम भी हो और राज करेगी खलके खुदा, जो मैं भी हूं और तुम भी हो।